क्या आपने कभी किसी ऐसे परिंदे के बारे में सुना है जो हवा में उड़ते उड़ते सो सकता है? ये महीनों तक जमीन पर पांव ही नहीं रखता। ये है ग्रेट फ्रिगेट बर्ड। साइंटिस्ट्स ने डिस्कवरी की है कि ये परिंदा समुंदर के ऊपर उड़ते वक्त अपने दिमाग का एक हिस्सा बैंड कर देता है, यानी ये उड़ते हुए पावर नैप लेता है। ये परिंदा एक वक्त में सिर्फ 12 सेकंड्स के लिए सोता है और दिन भर में सिर्फ 40 मिनट की नींद लेता है, वो भी हवा के बीचों बीच। है ना कमाल की सुपर पावर? अगर आपको ये मिली तो आप कहां उड़ कर जाएंगे? कमेंट्स में बताएं और सब्सक्राइब करें।